नमस्कार मित्रों। अभी सर्दियां शुरू हो गई हैं तो सर्दियों के साथ में सर्दियों की बहुत सारी समस्याएं, खांसी, जुकाम, नाक का बंद होना, छींक आना और कई बार लोग ठंड के कारण बीमार हो जाते हैं। क्यों होता है? क्योंकि अधिक सर्दी लग जाती है। तो इसका एक उपाय आपको बता रहा हूं। अपने अंदर गर्मी आप केवल अपनी श्वास से पैदा करेंगे और तत्काल आपको प्रभाव मिलेगा। ऐसा नहीं कि अभी दवाई खाई तो 1 घंटा रुकना पड़ेगा, तत्काल इंजेक्शन से भी फास्ट काम करती है ये। आपकी जुकाम, खांसी, कफ, ऐसी कोई भी बीमारी जो सर्दियों में सर्दी के कारण हो जाती है उसमें तत्काल राहत देगी। कुछ लोगों को ज्यादा ठंड लगती है, अधिक ठंड लगती है, कप कपाते हैं लोग, उसमें तीव्रता से उसी समय आराम दे देगी, शरीर में गर्मी उत्पन्न करने की। क्योंकि हमारा जीवन पूरे का पूरा केवल और केवल हमारी श्वास के ऊपर निर्भर है। हमारा जीवन भोजन पे भी नहीं है। भोजन के बिना हम हफ्तों तक रह सकते हैं, पानी के बिना कई दिन चला लेंगे, लेकिन मुख्य चीज क्या है? श्वास। श्वास के बिना 1 मिनट नहीं चल सकता। तो श्वास में ही परमात्मा ने वो मेन मुख्य चीज डाल रखी है, जिसको हम देखते नहीं, समझते नहीं। ये सब हमारे वेद ग्रंथों में, अलग अलग शास्त्रों में पहले से वर्णित है। बहुत अधिक ग्रंथ शास्त्र तो स्वयं भगवान शिव ने रचे हैं, उनके द्वारा बताए गए हैं, उनका संवाद है, जो परम विज्ञान है। दुनिया के पहले योगी, सबसे बड़े योगी भगवान शिव द्वारा रचित। तो ये भी जो आज आपको बता रहा हूं, ये भोले भंडारी का स्वर विज्ञान है और अति अति से भी अति एक तीव्रता से काम करने वाला सबसे हाई क्लास की दवाई है। तो आपको ऐसी कोई भी समस्या हो जाए जो ठंड से है, तब आप देखना, इस तरह से श्वास हाथ रख के जोर से हवा को बाहर फेंकना। आप हवा फेंकेंगे तो आपकी जो श्वास है वो लेफ्ट साइड से आ रही होगी, या तो लेफ्ट साइड से आ रही होगी या दोनों नासिका से चल रही होगी, तभी आप बीमार हैं। नहीं तो ठंड के कारण बीमार नहीं हो सकते। यदि आपकी जो श्वास है वो राइट साइड से आने लग जाए, आपके राइट साइड से जो यदि श्वास आने लग जाए, तो तत्काल आप ठीक होना शुरू हो गए, आपकी बॉडी हील होनी शुरू हो गई। 10 मिनट में ही आपकी समस्या आधी या पूरी की पूरी खत्म हो सकती है। चाहे छींकें लगी हो, चाहे जुकाम हो या और ठंड लगना, ऐसी कोई और समस्या हो, तो आपकी समस्या ये होगी कि आपकी श्वास जो है वो चंद्र नाड़ी एक्टिवेट होगी, लेफ्ट साइड वाली, या दोनों नासिका से श्वास आ रहा होगा। तो आपने क्या करना है? आपने श्वास लेना है राइट साइड से। ये कितनी देर में फायदा करता है? 5 मिनट में। कोई लंबा टाइम नहीं, 5 मिनट में फायदा करना शुरू कर देता है। 5 मिनट में हो सकता है किसी की 100% ये ठंड से जुड़ी समस्या खत्म हो जाएगी, किसी की 50% खत्म हो जाएगी, किसी की 40%, किसी की 60-70%। ऐसे है, अगर किसी का नाक बंद है तो 100% उसी टाइम पे या 90% तक ठीक हो जाएगा। यदि कफ है तो कफ 10 मिनट में खत्म नहीं होगी, लेकिन इस प्रयोग को दिन में कई बार करने से एक ही दिन में ठीक हो जाएगी, अधिकतम 1.5 दिन में खत्म हो जाएगी समस्या कफ से जुड़ी। क्या करना है? आपको श्वास लेना है राइट साइड से। तो कैसे लेंगे? उसका यह है कि यदि आपकी श्वास, क्योंकि उस टाइम पे आप पहले ही समझ लें कि आपकी राइट साइड ही चल रही है, तभी आपको ठंड लगी हुई है, तो आपने राइट साइड को इस तरह से नीचे करके ऐसे लेटना है। आपको अधिक समय तक लेटना पड़ेगा। 2-3 मिनट बाद वैसे तो आपकी जो श्वास है वो राइट साइड से चलनी शुरू हो जाती है, लेकिन कई बार आदमी ज्यादा बीमार होता है। उसको सोना कैसे है? राइट साइड इस तरह नीचे करके उसने सोना है। रात को सोना इसी तरह से है। जब इस तरह से सोएगा तो पहला तो रात को ठंड नहीं लगेगी। सर्दियों में इसी तरह से सोना चाहिए, राइट साइड नीचे करके आप सोएंगे। पहली बात, आपको ठंड नहीं लगेगी, रात में कम लगेगी। दूसरी, कभी सर नंगा है तो सर को हवा लग गई इत्यादि, वो नहीं होगा। अगली चीज ये कि सर्दी से जुड़ा कोई भी रोग आपको हो गया है वो आपका तुरंत ठीक होने लग जाता है। यदि आपको बहुत ज्यादा जुकाम नहीं है तो 2 से 3 मिनट में आपकी जो श्वास है, जब आप अपने लेफ्ट साइड को नीचे करके ऐसे लेटेंगे, 2 से 3 मिनट में आपकी श्वास राइट साइड से आने लग जाएगी और तुरंत आप पाएंगे नाक खुल गया। 5 मिनट में नाक आप पाएंगे बिल्कुल खुल गया, एकदम खुल गया।
और आप अच्छा फील करेंगे। लेकिन जब समस्या भीतर भरी हुई होती है तो उसको जरा प्रॉपरली ठीक होने में कुछ समय लग जाता है। तो आपने क्या करना है, दिन में बार बार चेक करना है अपनी श्वास को, अभी किधर से आ रही है, राइट से आ रही है, लेफ्ट से आ रही है। यदि आपकी श्वास आपको लगे कि अभी दोबारा फिर लेफ्ट से आनी शुरू हो गई तो दोबारा फिर इसी तरह से लेट जाना है, लेफ्ट साइड नीचे करके। इसका दूसरा तरीका यह है कि लेफ्ट साइड में कांच में कोई सख्त चीज 2 मिनट के लिए इस तरह जोर से आपने दबा के रखनी है, तब भी आपकी श्वास राइट साइड से आनी शुरू हो जाएगी। और समस्या कितनी देर में खत्म? मैक्सिमम 5 मिनट। प्रयोग करें। किसी की, जैसे मैंने कहा, 100% खत्म हो जाएगी, किसी की 50%। अब कफ इत्यादि की समस्या है उसको 1-2 दिन या 1.5 दिन लग जाता है। यदि वो 10 दिन में खत्म होने वाली है तो वो आपकी 1 या 1.5 दिन में खत्म हो जाएगी या बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि आपकी सूर्य नाड़ी चलने लग गई, शरीर में गर्मी ही गर्मी उत्पन्न होगी। जब गर्मी उत्पन्न होती है तो जितनी बॉडी में रच चुकी है ठंड, वो तुरंत रिलीज होना शुरू हो जाती है। तो यह है भगवान शिव का स्वर विज्ञान का आपको उपाय जो आज दिया है। धन्यवाद, नमस्कार। अपने मित्रों, रिश्तेदारों तक शेयर करें ताकि उनको भी इसका सर्दियों में लाभ हो सके।